Welcome back, dear students, in your online class of science. In last video, I taught you about the shape of birds, their kind of feather, and how they fly. Today, we are going to learn about the different kinds of beak and feet and claws of birds. Okay, so let's start. Short and hard beak. Birds such as sparrows, pigeons and peacock have short, hard beaks to crack open seeds and grains. These are the birds that eat nuts, seeds, grains. So their beaks are modified to crack them. इनकी बीक कैसे होती है? शॉर्ट होती है और हार्ड होती है, ताकि ये जो सीड्स होते हैं, ग्रेन्स होते हैं, उनको क्रैक कर सके, उनको तोड़ सके. Curved beak. A parrot has a curved beak that help it to crack nuts and hard fruits. Look this. This is the beak of parrot. It is curved. मुड़ी हुई होती है, कर्व होती है, जिससे इसको हेल्प मिलती है नट्स और हार्ड फ्रूट को क्रैक करने में. Strong, sharp and hooked beak. Carnivorous birds such as eagles, vultures and kites have strong, sharp and hooked beaks. The beaks help them tear the flesh of their prey, mice, squirrel, etc. These birds are called birds of prey. Carnivorous birds. It means those birds which eat the flesh of other animals. So their beaks are strong, sharp and hooked to tear the flesh of their prey. उनकी जो बीक होती है कैसी होती है? स्ट्रॉन्ग, मजबूत होती है, शार्प, बहुत तेज होती है, हुक्ड होती है, हुक की तरह थोड़ी सी मुड़ी हुई होती है, जिससे कि वो क्या कर सकते हैं, अपने जो उनका जो प्रे होता है, शिकार होता है, उसके फ्लैश को, उसके मांस को इजीली चीर सके. एंड दीज बर्ड्स आर कॉल्ड बर्ड्स ऑफ प्रे. और ये जो बर्ड्स होती हैं इनको हम कहते हैं बर्ड्स ऑफ प्रे, शिकारी बर्ड्स. ईगल, वोल्चर एंड काइट्स, ये क्या है? कार्निवोरस बर्ड्स हैं, जिनको हम बर्ड्स ऑफ प्रे भी कहते हैं. नेक्स्ट, स्ट्रॉन्ग चिजल शेप्ड बीक. अ वुडपेकर हैज अ स्ट्रॉन्ग चिजल शेप्ड बीक. इट हेल्प्स इट टू drill holes in wood and pull out insects. Woodpecker live in the trees and it have chisel shaped beak. इसकी जो beak होती है chisel की तरह होती है. chisel होती है ना, जो लकड़ी काटने वाले होते हैं, उनके पास एक हथियार होता है जिसको वो लकड़ियों को फाड़ने में यूज़ करते हैं, लकड़ियों के बीच फंसाने में, जिससे वो इजीली फट जाता है. तो ऐसे इसकी बीक भी होती है. तो इसी बीक की हेल्प से ही वो क्या कर सकता है, जो ट्री की जो ट्रंक होता है, बार्क होता है, उस पर छेद करता है, उस पर होल करता है, वहाँ से इंसेक्ट्स को बाहर निकाल सकता है. ओके. स्पून शेप्ड बीक. अ स्पून बिल हैज़ अ स्पून शेप्ड बीक. इट इज यूज्ड टू गैदर tadpoles एंड स्मॉल वाटर एनिमल्स फ्रॉम पॉन्ड वाटर. स्पून बिल इज अ बर्ड दैट हैज स्पून शेप्ड बीक. इनकी जो बीक होती है कैसे होती है? स्पून के शेप की होती है, चम्मच की तरह होती है, जिससे कि वो क्या कर सकते हैं, जो पानी में जो छोटे एनिमल्स होते हैं या जो टैडपोल्स होते हैं, मछलियों के जो अंडे जो बाद में टैडपोल्स बनते हैं, उनको जो है ये इजीली उठा लेते हैं, उनको इकट्ठा कर सकते हैं. ब्रॉड एंड फ्लैट बीक. अ डक हैज़ अ ब्रॉड फ्लैट beak with holes on the sides. It takes in muddy water with worms, insects and small plants. Muddy water flows out through the holes, leaving the worms, insects and plants inside. Broad and flat यानी कि चौड़ी और चपटी बीक जो होती है, जैसे कि ये आप देख सकते हैं यहाँ पे डक की, और इनके साइड से होल्स भी होते हैं. अब इन बीक की हेल्प से क्या करते हैं, मडी वाटर जो होता है, जो पानी होता है जिस पॉन्ड में रहता है, उसका जो गंदा पानी होता है, उसको अपनी चोंच से भरते हैं और पानी जो होता है वो होल्स से बाहर निकल जाता है. लेकिन जो उसके साथ जो इंसेक्ट्स
होते हैं, जो वर्म्स, जो कीड़े मकोड़े होते हैं, जो छोटे प्लांट्स होते हैं, वो उनकी चोंच में रह जाते हैं और फिर वो उनको खा लेते हैं. ओके. नाउ फीट एंड क्लॉज. Birds use their feet and claws to catch food, to protect themselves and to sit on tree branches. Different birds have different types of feet and claws. अलग अलग बर्ड्स जो होते हैं उनके अलग अलग तरह के फीट, पैर होते हैं, और उनके क्लॉज जो पंजे होते हैं वो अलग अलग तरह के होते हैं. उनके पंजे उन्हें हेल्प करते हैं किस में? टू कैच द फूड, खाने को पकड़ने में, और टू प्रोटेक्ट देमसेल्फ, अपने आप को बचाने के लिए, या फिर टू सिट ऑन ट्री ब्रांचेस, ट्रीज़ के ब्रांचेस पे, शाखाओं पे बैठने के लिए उनके जो फीट होते हैं, क्लॉज होते हैं, उन्हें हेल्प करते हैं. सो फर्स्ट ऑफ ऑल, फ्लैश ईटिंग बर्ड्स. Flesh eating birds such as eagles have sharp and curved claws called talons. These help them to catch their prey such as rats and snakes. Flesh eating birds यानी कि जो मांस खाने वाली बर्ड्स जो होती है, जो कार्निवोरस बर्ड्स जो होती हैं, उनके जो क्लॉज होते हैं वो कैसे होते हैं? कर्व्ड होते हैं. उनके जो पंजे होते हैं, यू कैन सी इन द पिक, कैसे होते हैं? बिल्कुल कर्व्ड होते हैं, जिसको हम क्या कहते हैं? टैलोन्स कहते हैं. और ये उनको हेल्प करते हैं उनके प्रे को, शिकार को पकड़ने में. जैसे रैट्स और स्नेक्स को जो है ये फ्लैश ईटिंग बर्ड्स खाती है, ईगल, वल्चर, काइट्स. तो इनके जो फीट होते हैं कैसे होते हैं? कर्व्ड होते हैं इनके क्लॉज, जिनको हम टैलोन्स कहते हैं. नेक्स्ट इज पर्चिंग बर्ड्स. क्रोज, मैनाज एंड स्पैरोज सिट ऑन ट्रीज and wire by gripping the branch or wire. This is called perching. They use the 3 front toes like we use our finger. The back toe is used like our thumb. Crow, मैना, sparrows ये क्या करती हैं? ट्रीज या वायर्स पे बैठती हैं, जिसको हम क्या कहते हैं? पर्चिंग कहते हैं. और ये अपने फ्रंट के जो 3 टोज है उनका यूज़ करते हैं, जैसे हम अपनी उंगलियों का यूज़ करते हैं किसी भी चीज़ को पकड़ने के लिए. एंड बैक टोज यूज़ लाइक थंब, और जो पीछे का जो उनका एक टो होता है उसको वो हमारे थंब की तरह यूज़ करते हैं, जैसे हम थंब यूज़ करते हैं पकड़ने के लिए. सो यू कैन सी इन हियर, लुक, एक टो पीछे से, बाकी के टो आगे के लिए है. तो जब हम किसी चीज़ को पकड़ते हैं तो हम थंब और उंगलियों का यूज़ करते हैं. तो सेम वे अपने क्लॉज का यूज़ करते हैं. नेक्स्ट इज स्क्रैचिंग बर्ड्स. hens and roosters dig out insects and worms from the ground. They have strong legs with sharp and hard claws for scratching the ground. Means जैसे hens होती है, rooster होते हैं, ये क्या करते हैं? ज़मीन को डिग करते रहते हैं, ग्राउंड्स में डिग करके खोदते हुए जो है ये कीड़े मकोड़ों को ढूंढते हैं. आपने देखा होगा जब मुर्गियां जो है ज़मीन को खोद खोद के जो उसके अंदर से क्या करती हैं? वर्म्स को, कीड़ों को निकालती हैं. इनके जो लेग्स होते हैं बहुत ही स्ट्रॉन्ग और शार्प होते हैं. इस तरह के क्लॉज को हम क्या कहते हैं? स्क्रैचिंग क्लॉज. ओके. नेक्स्ट, स्विमिंग बर्ड्स. वाटर बर्ड्स सच एज डक्स एंड geese have webbed feet. There is a skin web between the 3 front toes. There is 1 toe at the back. The webbed feet act like oars and help the birds to swim. Swimming birds means तैरने वाली, पानी में रहने वाली जो बर्ड्स होती हैं, जैसे कि डक्स और गीज होती हैं, बतख और जो गीज होते हैं. तो ये इनकी जो फीट होते हैं कैसे होते हैं? वेब्ड होते हैं. उनके जो फ्रंट की जो 3 टोज होती है उनके बीच में क्या बने होते हैं? वेब, जाला बना होता है. यू कैन सी इन दिस पिक्चर, जाली की तरह जो है, नेट की तरह जो है इनके बीच में बना होता है, जो ओर्स की तरह काम करता है. ओर्स मीन्स होता है जब हम बोट में बैठते हैं तो हम देखते हैं कि जो बोट चलाने वाला था उसके हाथ में एक पतवार होती है, जिसको हम चप्पू भी कहते हैं. तो वो पानी को धकेलता है और बोट को आगे बढ़ाने में हेल्प करता है. तो सेम वे जो ये स्विमिंग बर्ड्स होती है ये भी अपने लेग्स का यूज उसी तरह से करती है, चप्पू की तरह ही करती है, अपने आप को पानी में आगे बढ़ाने के लिए. नेक्स्ट इज वीडिंग बर्ड्स. वाटर बर्ड्स सच एज
cranes and herons have long and thin legs. They spread out toes, prevent the birds from sinking into the mud in a pond. These help them to walk through water in search of food. This movement is called wading. wading birds जैसे कि क्रेन्स है एंड हेरन्स है, जो सारस होते हैं, उनके जो लेग्स होते हैं वो लॉन्ग एंड स्ट्रॉन्ग होते हैं, यू कैन सी इन हेयर। और इनकी जो फीट होती है वो कैसे होती हैं, इनके जो टो होते हैं वो स्प्रेड आउट यानी कि फैली हुई होती है, इनकी उंगलियां फैली हुई होती है जो उनको कीचड़ में, पॉन्ड में जो कीचड़ होता है उसमें डूबने से बचाते हैं, और इस तरह वो पानी में इजीली वॉक कर पाते हैं अपने खाने को ढूंढने के लिए। सो दिस मोमेंट इज कॉल्ड wading. So these birds are called wading birds. So this is enough for today. Rest of your chapter will be completed in next video. Thanks for watching. Goodbye.